नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अंकुन और आप देख रहे हैं एडिटेक्टिव। और ये एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो है जिस वीडियो में मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप 25,000 से लेकर 30,000 तक कोई भी कंप्यूटर बिल्ड करने का प्लान कर रहे हैं तो इस समय आपके लिए कौन सा CPU बढ़िया रहेगा। आपको इंटेल लेना चाहिए या फिर AMD लेना चाहिए। अगर आप किसी भी दुकान पे कंप्यूटर बिल्ड करना चाहते हैं तो आपके लिए दो ऑप्शन रहेगा, एक है इंटेल PC बिल्ड और एक है AMD PC बिल्ड। और इस वीडियो में मैं सिर्फ प्रोसेसर्स के बारे में ही बात करूंगा। कंपोनेंट्स के बारे में मैं इस वीडियो में बात नहीं कर रहा क्योंकि कंपोनेंट्स के लिए मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा। लेकिन कंपोनेंट्स को चूज़ करने से पहले आपको अपना प्रोसेसर बहुत ही वाइजली चूज़ करना होता है क्योंकि वही कंप्यूटर का ब्रेन होता है। और आपका एप्लीकेशन के हिसाब से अगर आपने सही कंप्यूटर प्रोसेसर चूज़ किया तो मैं मानता हूँ कि 60% PC आपने वहाँ ही बिल्ड कर लिया है। तो चलिए बिना किसी देरी करके वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले ही मैं बता दूं कि मैं इस वीडियो में कोई भी आउटडेटेड प्रोसेसर्स को इंक्लूड नहीं करूंगा। मैं इंटेल की तरफ से i सीरीज़ का 8th जनरेशन CPUs को इंक्लूड करूंगा और AMD का जो लेटेस्ट Ryzen सीरीज CPUs है उसके बारे में ही मैं यहाँ पर बात करने जा रहा हूँ। क्योंकि आउटडेटेड CPUs अगर आप 2018 में ख़रीदेंगे तो आपको बेस्ट प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशियो नहीं मिलेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अगर आप 25 से लेकर 30K तक कोई भी कंप्यूटर बिल्ड करना चाहते हैं तो ये तो तय है कि आप कोई भी एक्सटर्नल ग्राफिक्स कार्ड अपने कंप्यूटर पे यूज़ नहीं कर रहे हैं। मतलब अगर आप एक्सटर्नल ग्राफिक्स कार्ड कंप्यूटर पे यूज़ करेंगे तो आपका बजट 30,000 के ऊपर चला जाएगा। और अगर आप किसी भी तरीके से आपका बजट 30,000 से ऊपर एक्सटेंड नहीं कर सकते तो इसके लिए आपको AMD पे जाना चाहिए। क्योंकि AMD का जो Ryzen सीरीज़ का CPUs है वो सारे इंटीग्रेटेड वेगा ग्राफिक्स के साथ आता है, रेडियन वेगा ग्राफिक्स। तो आप बोल सकते हो तो इंटेल का जो i सीरीज़ का CPUs है लाइक i3, i5, i7 वो भी तो इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स के साथ आता है, इंटेल HD ग्राफिक्स। लेकिन डिफरेंस इंटेल का ग्राफिक्स इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स और AMD का इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स में यही डिफरेंस है कि इंटेल का इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स सिर्फ अपने मॉनिटर को पावर करने के लिए ही सफिशिएंट है। मतलब मॉनिटर को पावर करने के लिए तैयार हुआ है, मतलब इस पे आप हाई एंड गेमिंग नहीं कर सकते। लेकिन AMD का ग्राफिक्स कार्ड पे आप हाई एंड गेमिंग कर सकते हैं। मतलब AMD के Ryzen सीरीज़ का जो रेडियन वेगा ग्राफिक्स इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स है उससे आप अपने कंप्यूटर पे 720p वीडियोस एट 60 fps आराम से चला सकते हैं। मतलब अगर अपने AMD का चिपसेट यूज़ किया है कंप्यूटर पे और वहाँ पर कोई भी ग्राफिक्स कार्ड नहीं है तो गेम खेलने के समय आपको ये फील नहीं होगा कि अपने कंप्यूटर पे कोई भी एक्सटर्नल ग्राफिक्स कार्ड नहीं यूज़ किया है। ये वेगा ग्राफिक्स बहुत ही पावरफुल है। मतलब अगर आप 25 से लेकर 30K तक बजट है आपका तो वहाँ पर AMD का बेस्ट CPU है Ryzen 3 2200G। इसके बारे में आपने ज़रूर सुना होगा। ये वेगा 8 ग्राफिक्स के साथ आता है। मतलब यहाँ पर आपको वेगा 8 ग्राफिक्स में आपको 8 डेडिकेटेड ग्राफिक्स कोर मिल रहे हैं जो कि सिर्फ आपको ग्राफिकल प्रोसेस ही हैंडल करेगा आपका कंप्यूटर का। और AMD का जो Ryzen 3 2200G CPU है वो 4 कोर एंड 4 थ्रेड वाला CPU है जो क्लॉक है 3.1 GHz तक और इसका बूस्ट क्लॉक है 3.7 GHz। इसको आप ओवरक्लॉक भी कर सकते हैं बहुत ही आसानी से, ये ओवरक्लॉक हो जाता है ये CPU। और जहाँ तक इंटेल की बात है तो 25 से लेकर 30K तक जो बेस्ट इंटेल का CPU है वो है इंटेल i3 8100 जो कि 8th जनरेशन का इंटेल का 8th जनरेशन का CPU है, कॉफ़ी लेग वाला CPU। ये भी काफ़ी अच्छा CPU है लेकिन इसका जो इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स है ये उतना पावरफुल नहीं AMD जैसा। अगर आप अपने कंप्यूटर पे गेमिंग करना चाहते हैं या फिर वीडियो एडिटिंग वगैरह करना चाहते हैं तो इसके लिए i3 8100 इज़ नॉट दैट बेस्ट लाइक AMD Ryzen 3 2200G। तो ये तो हो गया ग्राफिक्स रिलेटेड टास्क, गेमिंग और वीडियो एडिटिंग। अगर अपने कंप्यूटर पे आप गेम आपको मस्ट है, आपको खेलना चाहिए तो आपको AMD के सिवाय कोई भी CPU आपको नहीं लेना चाहिए। AMD का Ryzen 3 2200G इसके लिए बेस्ट वैल्यू फॉर मनी रहेगा। इसका मार्केट वैल्यू है 7,500 से लेके 7,800 तक और अगर आप ऑनलाइन पे देखें तो आपको 8,200 तक मिल जाएगा अमेज़ॉन पे। तो इससे बेहतरीन CPU नहीं है अगर आप अपने बजट PC पे आप गेमिंग, वीडियो एडिटिंग सब कुछ करना चाहते हैं। अब आते हैं ओवरक्लॉकिंग के बारे में। ओवरक्लॉकिंग के बारे में तो आपने ज़रूर ही सुना होगा
कि ओवरक्लॉकिंग करने के बाद आप अपना CPU का परफॉर्मेंस डबल कर सकते हैं। जी हाँ, आप डबल भी कर सकते हैं CPU का परफॉर्मेंस अगर आपने प्रॉपर कूलिंग प्रोवाइड किया, प्रॉपर वाटर कूलिंग सिस्टम आपने ऐड किया अपने कंप्यूटर पे, या फिर प्रॉपर एयर फ्लो आपने ऐड किया कंप्यूटर पे, तो आप बहुत ही आसानी से आपका प्रोसेसर को ओवरक्लॉक कर सकते हैं। ओवरक्लॉक, वैसे तो आप ओवरक्लॉक इंटेल के CPUs को भी बहुत आसानी से कर सकते हैं और AMD का CPUs भी बहुत आसानी से कर सकते हैं, लेकिन जो मैटर करता है वो है बजट। आप बजट पे रह के कौन सा CPUs को आप ओवरक्लॉक कर सकते हैं। पहले ही मैंने बताया कि आपका बजट है 25 से लेके 30K तक, तो इस पे ओवरक्लॉकेबिलिटी बेस्ट रहेगा Ryzen 3 का, मतलब Ryzen 3 2200G का। इसको आप ओवरक्लॉक कर सकते हैं, लेकिन इसका जो कॉम्पिटिटर है AMD का वो है Intel i3-8100, जिसको आप किसी भी तरीके से ओवरक्लॉक नहीं कर सकते। और Ryzen 3 2200G को आप ओवरक्लॉक करके इसका परफॉर्मेंस आप 50% तक भी बढ़ा सकते हैं। ओवरक्लॉक करने का फ़ायदा ये है कि आपको गेमिंग पे ज़्यादा FPS मिलेगा और वीडियो एडिटिंग के समय या फिर वीडियो रेंडरिंग के समय आपको ज़्यादा स्मूथली परफॉर्मेंस मिलेगा। अगर आप प्रोफेशनल लेवल की वीडियो एडिटिंग कर रहे हैं उसके समय आपको ओवरक्लॉक करने से आपका परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, आप नोटिस करेंगे ये। तो ओवरक्लॉकेबिलिटी के मामले में AMD बहुत आगे निकल जाता है। और अगर आप इंटेल की बजट CPUs को ओवरक्लॉक करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको बहुत कॉस्ट पे करना होगा, क्योंकि इंटेल की बजट कैटेगरी के CPUs इसके बजट कैटेगरी के मदरबोर्ड पे ओवरक्लॉक नहीं होते। इसके लिए आपको प्रीमियम लेवल का Z सीरीज़ का मदरबोर्ड खरीदना होगा। अगर आप एक बजट CPU खरीदेंगे उसके साथ एक 17,000 का मदरबोर्ड लगाएंगे तो इसके लिए ये एक बहुत ही कॉस्टली प्रोसेस हो जाएगा। और एक दूसरी तरफ अगर आप AMD को ओवरक्लॉक करना चाहते हैं तो AMD Ryzen 3 2200G के साथ अगर आप किसी भी 350 सीरीज़ का मदरबोर्ड आप ऐड करेंगे तो आप बहुत ही आसानी से इसको ओवरक्लॉक कर सकते हैं। तो ओवरक्लॉकेबिलिटी के हिसाब से AMD इंटेल से बहुत आगे निकल जाता है जब बजट मैटर करता है। अब बात करते हैं बेंचमार्क की तरफ। आप बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बेंचमार्क्स को बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं। तो बेंचमार्क इंटेल का और AMD का हमेशा ही एक ही तरह का फंडा रहा है, मतलब सिंगल कोर बेंचमार्क पे इंटेल आगे रहा है और मल्टी कोर बेंचमार्क पे AMD आगे रहा है। मल्टी कोर बेंचमार्क पे AMD का अच्छा परफॉर्मेंस रहा है, इसलिए ही अगर आप वीडियो एडिटिंग कर रहे हैं या फिर विदाउट ग्राफिक्स कार्ड आप गेम खेल रहे हैं AMD पे, तो AMD पे आपको बढ़िया प्रीमियम लेवल का परफॉर्मेंस मिलेगा। वेयरएज इंटेल पे आपको एक स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस मिलेगा जो एप्लीकेशन मल्टी थ्रेडेड रेंडरिंग को सपोर्ट नहीं करता। अभी भी बहुत सारे एप्लीकेशंस हैं जो मल्टी थ्रेडेड वर्कलोड को सपोर्ट नहीं करता, वो इंटेल पे बढ़िया चलेगा। और जो भी फ़ोटोशॉप वगैरह है वो सारे मल्टी थ्रेडेड वर्कलोड को सपोर्ट करता है, इसलिए फ़ोटोशॉप वगैरह या फिर वीडियो एडिटिंग और कुछ गेम जो है वो AMD पे बहुत ही अच्छा चलता है, क्योंकि वो मल्टी थ्रेडेड वर्कलोड के लिए डिज़ाइन किया गया है, तो इसलिए AMD पे बहुत बढ़िया चलता है। तो मैं बताऊंगा कि अगर आप गेमिंग या फिर वीडियो रेंडरिंग, वीडियो एडिटिंग, फ़ोटोशॉप वगैरह बहुत मस्ट है, आप करना चाहते हैं आपके बजट मशीन पे, तो AMD लेना चाहिए। AMD पे आपको बढ़िया परफॉर्मेंस मिलने वाला है। अब बात करते हैं अपग्रेडेबिलिटी की तरफ। अपग्रेडेबिलिटी मतलब आपने 25 से लेके 30K तक एक बजट PC बिल्ड अपने कर लिया है और इन फ्यूचर आप प्लान कर रहे हैं कि आप अपना हार्डवेयर को अपग्रेड करना चाहते हैं 1 साल या फिर 2 साल बाद। तो इस समय अपग्रेडेबिलिटी के हिसाब से भी AMD इंटेल से आगे निकल जाता है, क्योंकि आपको पता होगा कि AMD के जो सारे लेटेस्ट Ryzen सीरीज़ के CPUs हैं वो सारे AM4 सॉकेट के ऊपर बेस्ड होते हैं। और इसलिए अगर आप इन फ्यूचर अपने प्रोसेसर को अपग्रेड करना चाहते हैं तो आपको सिर्फ प्रोसेसर चेंज करना होगा, मदरबोर्ड चेंज करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि AMD ने क्लियरली डिक्लेयर कर दिया है कि 2022 तक, मिनिमम 2022 तक AMD का जो भी फ्यूचर प्रोसेसर्स आएंगे वो सारे AM4 सॉकेट के ऊपर बेस्ड होंगे। तो इसलिए अपग्रेड करने के लिए आपको सिर्फ प्रोसेसर चेंज करना होगा, मदरबोर्ड चेंज करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। वेयरएज इंटेल, आपको पता होगा कि इंटेल जब हर एक समय न्यू जनरेशन रोल आउट करता है तो इसका सॉकेट और इसका चिपसेट का जो सॉकेट होता है वो चेंज हो जाता है। मतलब 7th जनरेशन या एंड 8th जनरेशन या फिर 6th जनरेशन
एंड 7th जनरेशन का CPUs का जो सॉकेट्स है वो सेम नहीं रहता। इसलिए अगर आप अपने इंटेल वाला कंप्यूटर अपग्रेड करना चाहते हैं तो आपको प्रोसेसर के साथ साथ मदरबोर्ड को भी चेंज करना होगा। तो ये एक बहुत ही मनी स्पेंडिंग प्रोसेस है। अगर आप इंटेल का CPU या फिर इंटेल का कंप्यूटर बिल्ड करें तो ये एक बहुत ही कॉस्टली प्रोसेस है और बहुत ही एक कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है, स्पेशली अगर आप बजट बिल्डर हो तो अगर आप अपने कंप्यूटर को फ्यूचर प्रूफ बनाना चाहते हैं, मतलब इन फ्यूचर आप अपना प्रोसेसर, आपका ग्राफिक्स कार्ड, रैम वगैरह आप अपग्रेड करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको AMD के तरफ जाना चाहिए, क्योंकि AMD का अपग्रेडेबिलिटी ऑप्शंस बहुत ही ईजी है और वहाँ पर आपको कम पैसा खर्च करना होगा। अब आते हैं प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशियो, मतलब कम पैसे दे के मैक्सिमम परफॉर्मेंस लेना। और बहुत सारा पीपल्स जो है इस फैक्ट पे या फिर इस टॉपिक पे बहुत इंटरेस्टेड हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपको ब्रांड से प्यार होना नहीं चाहिए, क्योंकि अगर आप किसी भी ब्रांड को अगर आप ज़्यादा प्यार दे देंगे तो वो आपसे बाद में पैसा लूटेगा, आपको ट्रस्ट के ऊपर बेस करके ज़्यादा पैसा लेगा। आपको पैसों से मतलब होना चाहिए, मतलब जो ब्रांड कम पैसे में ज़्यादा परफॉर्मेंस प्रोवाइड कर रहा है, मतलब कम पैसे में ज़्यादा या फिर मैक्सिमम फीचर्स प्रोवाइड कर रहा है, वहाँ पर ही आपको जाना चाहिए। तो इसके लिए AMD बेस्ट है। मैं नहीं बता रहा हूँ कि मैं AMD का फ़ैन हूँ, या फिर मैं ये भी नहीं बता रहा कि मैं इंटेल को हेट करता हूँ। मुझे इंटेल भी अच्छे लगते हैं और AMD भी अच्छे लगते हैं, लेकिन वो स्पेसिफिक सिचुएशन पे अच्छे लगते हैं। मतलब कुछ स्पेसिफिक सिचुएशन पे इंटेल अच्छा है और कुछ स्पेसिफिक सिचुएशन पे AMD अच्छा है। इंटेल किस स्पेसिफिक सिचुएशन पे अच्छा है मैं वीडियो के लास्ट में बताऊंगा आपको, लेकिन फ़िलहाल अगर आपको प्राइस टू परफॉर्मेंस जानना है तो क्लियरली AMD विन होता है। मतलब मैं एक एग्जांपल के तौर पे दो प्रोसेसर लाता हूँ। एक है AMD Ryzen 3 2200G और दूसरे तरफ इसका कॉम्पिटिटर है Intel i3 8100, जो कि दोनों ही लेटेस्ट CPUs है AMD और Intel की तरफ से। और जहाँ पर AMD का प्राइस है लगभग 7500 से लेके 8000 तक, और i3 का जो प्राइस है i3 8100 उसका प्राइस है लगभग 9000 रुपीज़। तो यहाँ पर आपको लगभग 500 से लेके 700 या फिर 800 रुपीज़ का गैप मिल रहा है। लेकिन फिर भी जो AMD का जो CPU है ये सिर्फ CPU नहीं है, ये APU है। मतलब यहाँ पर आपको 7000 रुपीज़ पे एक अच्छा खासा ग्राफिक्स कार्ड भी मिल जा रहा है, उसके साथ साथ एक CPU भी मिल जा रहा है। और वेयरएज़ इंटेल, जिसका ग्राफिक्स के बारे में बात करना नहीं चाहिए, क्योंकि इसका जो ग्राफिक्स कार्ड है या फिर इंटेल का जो इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स है वो सिर्फ मॉनिटर को ही पावर करेगा, आपको किसी भी तरफ से हाई एंड गेमिंग नहीं करवा सकता। तो इसके लिए ही प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशियो AMD का बहुत बढ़ जाता है इंटेल से, और हमेशा ही AMD कम पैसों में ज़्यादा हार्डवेयर देने पे विश्वास रखता है। तो इसलिए ही प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशियो AMD को ही मिलता है। तो चलिए अब बात करते हैं इंटेल की बारे में। तो आपको ऐसा लग सकता है कि मैं तब से AMD के बारे में ही बात कर रहा हूँ और इंटेल को एक बहुत ही लो CPUs में दिखा रहा हूँ आपके सामने। ऐसा कोई बात नहीं है, इंटेल भी बहुत अच्छा प्रीमियम लेवल का ब्रांड है और बहुत सारे लोग ये ब्रांड को सपोर्ट करते हैं, आपको मालूम होगा। तो कौन कौन सिचुएशन पे आपको इंटेल लेना चाहिए। सपोज़ आपने 25 से लेके 30K तक एक बजट PC बिल्ड करवा लिया है और समहाउ एक ग्राफिक्स कार्ड के लिए आप अपना बजट को थोड़ा एक्सटेंड कर सकते हैं। मतलब आपने अपना कंप्यूटर पे एक ग्राफिक्स कार्ड, एक्सटर्नल ग्राफिक्स कार्ड लगा लिया है, तो इन समय CPUs का जो इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स है उसका कोई भी काम नहीं होता, क्योंकि आपने एक्सटर्नल ग्राफिक्स कार्ड वहाँ पर लगा लिया है। तो आपका प्रोसेसर्स या फिर आपका कंप्यूटर का जो भी ग्राफिक्स लोडेड टास्क होगा, जैसे गेमिंग या फिर वीडियो एडिटिंग वगैरह, वो सारे ग्राफिक्स कार्ड हैंडल कर लेगा। और इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स जो कि CPUs के अंदर होते हैं उसका कोई काम नहीं है। तो इन सिचुएशन पे आपको इंटेल लेना चाहिए। मतलब AMD हम ले रहे थे कि उसका जो Ryzen सीरीज़ का इंटीग्रेटेड वेगा ग्राफिक्स है वो बहुत ही पावरफुल है, ग्राफिक्स कार्ड की तरह ही। उसको लगाने के बाद आप अपने कंप्यूटर पे ग्राफिक्स कार्ड की जैसा ही हाई एंड गेमिंग करवा सकते हैं। लेकिन जब एक्सटर्नल ग्राफिक्स कार्ड आपने लगा लिया है तो
CPUs का इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स का कोई भी यहाँ पर काम नहीं रहता। तो इसलिए इन सिचुएशन पे आपको इंटेल लेना चाहिए, क्योंकि एक ग्राफिक्स कार्ड के साथ अगर आप इंटेल चिप लगाएंगे तो आपको ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा कंपेयर टू AMD चिप्स। बिकॉज जो AMD का चिप्स है या फिर CPUs है वो एक्चुअली CPUs नहीं है। जो राइजन सीरीज़ का जो CPUs है वो एक्चुअली CPU नहीं है, वो APU है। मतलब ये डिज़ाइन किया गया है कि ये जो CPU का टास्क है और एक GPU का टास्क है, दोनों को ही हैंडल कर सकता है। लेकिन GPU का टास्क हमें यहाँ पर नहीं चाहिए, तो इस समय CPU थोड़ा एवरेज हो जाता है। लेकिन इंटेल चिपसेट्स ऐसे डिज़ाइन किया गया है कि ये सिर्फ CPU इंटेंसिव टास्क को बहुत ही अच्छे से हैंडल कर सकता है। तो इसलिए ही जो है प्योर CPU की तरह काम करता है इंटेल, और ग्राफिक्स कार्ड एक प्योर GPU की तरह काम करता है। इसलिए ओवरऑल आपको एक अच्छा परफॉर्मेंस मिलता है अगर आप एक एक्सटर्नल ग्राफिक्स कार्ड के साथ इंटेल का चिपसेट लगाएं। और अगर आपके पास एक्सटर्नल ग्राफिक्स कार्ड लगाना नहीं चाहते तो आप जानते हैं तो आपको AMD ही लेना चाहिए, उस पर ही आपको बेस्ट परफॉर्मेंस मिलेगा। तो इन सिचुएशन पे आपको इंटेल लेना चाहिए, क्योंकि आप जानते हैं कि हमेशा ही इंटेल एक प्रीमियम ब्रांड रहा है और सब लोग इंटेल पे ही ज़्यादा भरोसा करते हैं AMD से। लेकिन इन 2018 जब AMD ने राइजन सीरीज़ का CPU निकाला है तो इंटेल AMD का जो गेम है ना वो कम्प्लीटली चेंज हो चुका है। अगर आप मार्केट पे जाके किसी भी कंप्यूटर बिल्डर्स को अगर आप पूछेंगे कि कौन सा CPU ज़्यादा बिक रहा है, AMD या फिर इंटेल, वो बताएगा कि दोनों ही 50-50 बिक रहा है। क्योंकि जो PC बिल्डर्स है या फिर जो नॉर्मल कंज्यूमर है वो जानते हैं कि किस तरफ उसको जाना चाहिए, AMD की तरफ या फिर इंटेल की तरफ। तो इसलिए आप दोनों ही ले सकते हैं। मुझे लगता है कि आप समझ गए हैं कि कौन सा CPU आपको चाहिए, बजट को मद्दे रखते हुए कौन सा CPU आपके लिए बेस्ट रहेगा। आप AMD भी ले सकते हैं, इंटेल भी ले सकते हैं, दोनों ही अच्छा CPUs है। ऐसा कोई बात नहीं है कि इंटेल लेंगे तो आप ज़्यादा लास्ट करेगा या फिर AMD लेंगे तो ज़्यादा दिन लास्ट नहीं करेगा। दो ही सेम क्वालिटी का CPU है, लेकिन एप्लीकेशन के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन सा चूज़ करना होगा। मुझे लगता है कि इस वीडियो से आपको हेल्प मिलेगा। इन फ्यूचर मैं एक और वीडियो बनाऊंगा, एक और नहीं बहुत सारे वीडियोस में बनाऊंगा। प्रोसेसर के साथ साथ मैं कंपोनेंट्स को भी आपको बताऊंगा कि कौन सा कंपोनेंट आपको लेना चाहिए। ये तो सिर्फ हो गया प्रोसेसर के साथ साथ मदरबोर्ड, कौन सा मदरबोर्ड आपको लेना चाहिए, कौन सा रैम, कितने मेगाहर्ट्ज़ मतलब कितने स्पीड का रैम लेना चाहिए, वे भी मैं आपको बता दूंगा। और कैसा सेटअप आपको लेना चाहिए, SSD वाला सेटअप या फिर हार्ड ड्राइव वाला सेटअप लेना चाहिए, मैं सारे चीज़ आपको बताऊंगा। और ये सारी चीज़ जानने के लिए आपको हमारा चैनल सब्सक्राइब करना होगा AD Tech Tip, और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल नोटिफिकेशन को भी दबा दीजिए, ताकि इन फ्यूचर अगर मैं PC से लेके या फिर किसी भी टेक्नोलॉजी से लेके वीडियो बनाऊँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और कोई भी वीडियो आप मिस ना करें। तब तक के लिए बाय बाय, आई विल कैच यू इन द नेक्स्ट वन।